अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम आयशा निसार है। जैसा कि आप देख सकते हैं मैं अलवाइस टावर की कंस्ट्रक्शन साइट पर मौजूद हूँ। जैसा कि हमने आपसे वादा किया था कि हम जो है बेसमेंट की कंस्ट्रक्शन 2.5 महीने में मुकम्मल कर लेंगे। हम तो अपना वादा मुकम्मल कर लेंगे, पर आप अपनी बुकिंग करवाएं मेरे दिए गए नंबर पर।